गिलगित बल्तिस्तान में आजकल इतनी कोई सर्दी स्टार्ट हुई है ना, जिसकी वजह से जवान बच्चे बूढ़े सब बीमार हो रहे हैं। नज़ला ज़ुकाम खांसी वगैरह होती रहती है और दवाइयाँ भी असर नहीं करती हैं। मैं ख़ुद भी कई दिनों से बीमार थी, इस तरह की बीमारी का शिकार थी और मैंने एंटीबायोटिक भी ले लिया था, इंजेक्शन्स मेरे लगे थे, लेकिन खांसी और नज़ला ज़ुकाम बिल्कुल ख़त्म नहीं हो रहा था। तो मैंने हर तरह के जो नुस्खे हैं या रेमेडीज़ है वो ट्राई किया था, लेकिन असर नहीं हुआ। एक जो रेमेडी है जो मेरी अम्मी ने बताया, तो मैंने कल ये वाली रेमेडी कल से मैंने स्टार्ट किया है, तो अब यकीन करें मैं बिल्कुल बहुत अच्छा बेटर फ़ील कर रही हूँ। खांसी में रात को जो मैं नहीं सो सकती थी, अभी मैं आराम से सो सकती हूँ और ज़ुकाम वगैरह तो बिल्कुल ख़त्म हो गया है। तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी मैं ये वाली रेमेडी शेयर करूँगी। तो आज की रेमेडी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले लेना है एक अदरक का टुकड़ा लेना है, बिल्कुल फ्रेश होना चाहिए, और इसको मैंने साफ़ कर लिया। और साफ़ करने के बाद हवनदस्ते में डालकर इसको मैं अभी पीस रही हूँ। अच्छे तरीके से पीसेंगे ना तो इसका जूस निकलेगा। तो अभी मैंने तैयार कर लिया, थोड़ा सा छोटा सा ही टुकड़ा ले लिया था, तो अभी आप देखें इतना ही मैंने इसको पीस लिया है और अभी मैं इसका जूस एक्सट्रैक्ट करूँगी। अब जो अदरक पीसा था इसको फिर मैंने एक छानी में डाल दिया है। आप कोई मलमल के कपड़े में डाल दे या किसी और चीज़ में भी डाल दे। तो बस आपका मकसद ये है कि अब जूस अलग करना है। तो मैंने चम्मच से दबा दबा कर ये जो है अदरक का जो है जूस मैंने एक्सट्रैक्ट कर लिया है। अभी आप देख लें तकरीबन ये जूस 2 टीस्पून बन गया था। तो क्वांटिटी का ख़ास ख्याल रखना है, जितना आप टीस्पून इसका जूस ले लेंगे इतना ही अभी नेक्स्ट में मैं ले रही हूँ। बिल्कुल प्योर गिलगित बल्तिस्तान में बनने वाला ओरिजिनल शहद है। कोशिश करें शहद भी बिल्कुल इतना ही ले लें जितना जूस आपने बनाया हो। तो अभी मैंने एक चम्मच मैंने डाल दिया और नेक्स्ट एक और चम्मच में बिल्कुल जितना जूस था इतना ही मैंने यहाँ पर हनी ले लिया है। प्योर हनी ले लेना है। बाज़ार में हर तरह के हनी मिलते, वो आपको इतना ज़्यादा असर नहीं करेंगे। नेक्स्ट पे फिर यहाँ पर पिसा हुआ दालचीनी लेना है। दालचीनी बहुत एक मेन इंग्रेडिएंट है इसमें। ये 3 इंग्रेडिएंट्स जाते हैं। तो ये तीनों इंग्रेडिएंट को अच्छे तरीके से मिक्स करना है, जैसे मैं कर रही हूँ। तो इतना सा मैंने तैयार किया था, कल भी तैयार किया था, आज भी मैं ये तैयार कर रही हूँ अपने लिए। तो बस ये जो तीनों चीज़ों को मिक्स करके अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया, तो और एक मिक्सचर तैयार हो गया। तो ये इतना मिक्सचर जो है ना, आप सुबह से आप स्टार्ट करेंगे वक्फे से, हर 20 मिनट 15 मिनट के वक्फे से थोड़ा सा गर्म कर ले, क्योंकि ठंडा मौसम है। तो चम्मच में ले ले, थोड़ा सा लेने के बाद गैस के ऊपर या कहीं पे भी आप जहाँ पर गर्म करना हो लेके ना उसको मुंह के अपनी ज़ुबान के नीचे रखे। एक साथ आपने निगलना नहीं है, ज़ुबान के नीचे रखे, आपके सलाइवा के साथ मिक्स हो जाएं और फिर इसको आपने खाते जाना है। तो उससे क्या होगा, आपका जो खांसी है वो ख़त्म हो जाती है और आपको ज़ुकाम नज़ला जो है वो भी ख़त्म हो जाता है। तो इतना जो है ना आपको पूरे दिन का एक आप ये समझे कि रेमेडी तैयार हो गई है पूरे दिन के लिए। तो अपने पास बना के रखें। कल बनाया था मैंने खा लिया और आज मैंने दोबारा बनाया है। सुबह से मैं ले रही हूँ और मैं अभी तक मैं बहुत अच्छा फ़ील कर रही हूँ। तो देखिए 2 से 3 दिनों में अगर आप ये रेमेडी ट्राई करेंगे तो आप बिल्कुल परफेक्ट हो जाएंगे। तो उम्मीद है आपको मेरी ये रेमेडी पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में आपने ज़रूर बताना है। थैंक यू सो मच।